मेरी पिछली वीडियो में मैंने RGB लाइट बनाया था, तो मुझे उसको बनाने में ग्लू गन की ज़रूरत थी, तो मैंने फ्लिपकार्ट से मंगा लिया। चलो खोल के देखते हैं। बॉक्स के अंदर एक और बॉक्स है, इसको भी अनबॉक्स कर लेते हैं। इसके अंदर ग्लू गन और 5 ग्लू स्टिक है और ये 225 रुपये का मिला। 5 minutes later.